इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आप अपने बैट का कैसे केयर कर सकते हैं, हाउ यू शुड टेक केयर ऑफ योर बैट व्हेन इट्स रेनिंग, ताकि वो लॉन्ग लास्ट कर सके और आप उस बैट को बहुत दिन तक यूज कर सके। Hey guys, welcome back to our channel Best Cricket Future। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे और उसके बगल में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दे ताकि आने वाले सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। मैंने प्लान किया था कि मैं फिटनेस ड्रिल्स पे वीडियो बनाऊं, बट सडनली इट हैज स्टार्टेड टू रेन। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आप अपने बैट का कैसे केयर कर सकते हैं व्हेन इट्स रेनिंग। बारिश के मौसम में आप अपने बैट का ख्याल कैसे रख सकते हैं ताकि वो लॉन्ग लास्ट कर सके और आप उस बैट को बहुत दिन तक यूज कर सके। लेट्स बिगिन विद द वीडियो। एज यू ऑल नो, बैट इज अ वुडन मटेरियल। मतलब आप बैट कितना भी महंगा खरीदेंगे वो हमेशा वुड का ही बना रहेगा। यानी कि आप बैट को बारिश में लेकर जाएंगे या पानी में ले जाएंगे तो इट इज गोइंग टू बी स्पॉइल्ड। The number one thing is that you should always avoid taking your bat in the rain. Stop playing with your bat in the rain. I have seen lot of people, lot of beginners, बारिश हो रहा है तभी वो अपने बैट को लेके जाते हैं। वो सोचते हैं कि मेरा बैट नॉक हो चुका है, it will be not going to affect much। बारिश हो रहा है, थोड़ा बूंदाबांदी पड़ेगा, उसके बाद मेरा बैट सूख जाएगा। It is not that आपका बैट अगर कम्प्लीटली वेट हो गया, कम्प्लीटली ड्रेंच्ड हो गया पानी में, इट इज नॉट गोइंग टू बी द सेम एज व्हेन इट वाज न्यू। तो बीट कश्मीर भी लो या फिर इंग्लिश भी लो, जस्ट मेक श्योर योर बैट इज ऑलवेज केप्ट अवे फ्रॉम वाटर एंड रेन। Might have seen in इंटरनेशनल क्रिकेट, बारिश हो रहा है, आपने देखा होगा कि बैट्समैन जो है वो अपने बैट को छुपा के पवेलियन की तरफ भागते हैं। उसका सिर्फ एक ही रीजन होता है कि वो नहीं चाहते हैं कि उनका बैट जो है वो खराब हो। You know they are rich, they have all the facilities of getting number of bats, but they still want to save their bats which they have been using for a long time। वो हमेशा अपने बैट को चेंज नहीं करना चाहते हैं। तो सेकेंड पॉइंट इज दैट यू शुड ऑलवेज अवॉइड इज, अगर आपका बॉल जो है वेट है, इफ यू आर प्लेइंग विथ अ बॉल, सपोज इट इज नॉट रेनिंग, बारिश नहीं हो रहा है लेकिन आपका बॉल जो है वेट है और आप सोचेंगे कि मैं उसे खेल लूंगा, दैट इज ऑल्सो डेंजरस। डू नॉट डू दैट, डू नॉट प्ले विथ वेट बॉल। ऑब्वियसली कि पानी जो है लीव अ मार्क ऑन योर बैट, सो कंप्लीटली मेक श्योर कि आप वेट बॉल से नहीं खेल रहे हो एंड ट्राई टू कीप योर बैट अवे फ्रॉम रेन, अवे फ्रॉम वाटर। आप उसको बारिश में निकालिए ही नहीं, वही सबसे अच्छा रहेगा। थर्ड थिंग इज दैट आपका जो लोअर पार्ट ऑफ द बैट इट सोक्स अ लॉट ऑफ वाटर। जस्ट मेक श्योर कि आप बैट को जमीन पे नहीं रखें अननेसेसरली, कहीं फेंक के नहीं रखें। बारिश का मौसम है, आपके ग्राउंड में पानी रहता है, यू नो इन जनरल बारिश का मौसम है। ट्राई नॉट टू कीप योर बैट हियर एंड देयर एंड बी केयरलेस अबाउट इट। फोर्थ वन, अ मिस्टेक लॉट ऑफ बिगनर्स, लॉट ऑफ क्रिकेटर्स कमिट। वो क्या करते हैं, वो अपने बैट को ऑयल कर देते हैं। वो ये समझते हैं ऑयल लगाने के बाद पानी जो है रेजिस्ट करेगा वो ऑयल, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। डू नॉट ऑयल योर बैट थिंकिंग कि पानी को रेजिस्ट करेगा और मैं अच्छे से खेल पाऊंगा। इट डजंट हैपन। जब आप ऑयल डालते हैं तो वो ऑयल सोख लेता है, बैट का जो वुड होता है वो पोरस होता है। बिकॉज ऑफ दैट पोरसनेस लॉट ऑफ ऑयल इज अब्सॉर्ब्ड इन द वुड। ऊपर से सरफेस पे बॉल लगा, पानी भी अंदर जाने लगता है। थिंकिंग कि ऑयल विल अवॉइड द वाटर इज अ मिथ। डू नॉट ट्राई एंड डू दैट। Now fifth and the last point, it is basically a tip जहाँ पे I would say अगर आप अपने बैट को लंबे समय तक चलाना चाहते हैं तो keep your bat safe in the rain। जब भी आप अपने बैट को लेकर अकेडमी के लिए ट्रेवल करते हैं, फिर गोइंग बैक टू होम, कीप योर बैट इन द बैट कवर। जो आपको बैट के साथ मिलता है वो आपके बैट को सेफ रखेगा। हो सकता है कि आप पूरे साल उस कवर को यूज नहीं कर रहे हो, बट आई विल रियली रिकमेंड यू यूज दैट पर्टिकुलर कवर जो आपको आपके बैट के साथ मिलता है। वो आपके बैट को सेफ रखेगा। यूज इट इन द रेनी सीजन, इट विल प्रिवेंट द वाटर टू सिप इनटू द बैट। I would really thank to our sponsor Chhabra Sports who has sponsored this bat. It really feels good while I am holding this bat. I have used this bat 2 years and I am pretty sure that I will take care of this bat in the rainy season.
नाउ इट इज द टाइम ऑफ द क्वेश्चन ऑफ द डे। आप मुझे कमेंट करके बताएं कि आप बैट को बारिश में कैसे यूज करते हैं। आई विल लव टू रीड योर कमेंट। एक सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर आप ऐसे ऐसे क्रिकेट टिप्स जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके उसके बगल में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दें, ताकि आने वाले सारे वीडियोस आपको सबसे पहले मिल पाए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। टिल देन कीप स्माइलिंग एंड प्रैक्टिस हार्ड, बिकॉज आई बिलीव you, dear my friends, are a future legendary batsman.